ये है भारत का कुत्ता जो आज तक किसी भी रेस में नहीं हारा, और ये है पाकिस्तान का कुत्ता जिसमें जीतने का जुनून भरा है। दोनों देशों के बीच एक रेस आयोजित किया जाता है। स्टेडियम में चारों तरफ लोग इकट्ठा हो जाते हैं। भारत के लोग कहते हैं कि हमारा कुत्ता जीतेगा, पाकिस्तान के लोग कहते हैं हमारा कुत्ता जीतेगा। रेस शुरू होती है। दोनों कुत्ते अपनी पूरी जान लगाकर मैदान में भागने लगते हैं। आपको क्या लगता है कौन सा कुत्ता जीतेगा? भारत के कुत्ते को सपोर्ट करने वाले सब्सक्राइब करें और पाकिस्तान के कुत्ते को सपोर्ट करने वाले लाइक करें। देखते हैं कौन सा कुत्ता जीतेगा।